हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके फ़ोन में भी साउंड कम आ रहा है, यानी कि फ़ोन में साउंड बहुत ही ज़्यादा कम आ रहा है। नॉर्मल जो साउंड होता है उससे बहुत ज़्यादा कम आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे इस प्रॉब्लम को सही करना है। आपके फ़ोन में अगर साउंड बहुत ही कम आ रहा है तो आज के इस वीडियो में आपको कुछ सेटिंग्स बताऊँगा और ट्रिक्स बताऊँगा जिसको आपको अप्लाई करने के बाद आपके फ़ोन में साउंड का स्पीड बढ़ जाने वाला है। अभी यहाँ पर मैं टेक्नो एंड इन्फिनिक्स फ़ोन में ज़्यादातर ऐसे प्रॉब्लम देख रहा हूँ, बट आप किसी भी फ़ोन में सेम सेटिंग को अप्लाई करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पर फिक्स हो जाने वाला है। सो गाइस, वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अभी गाइस, आपके फ़ोन में जो स्पीकर मिलता है, नीचे की तरफ आप देखेंगे मोबाइल में आपका जो स्पीकर होगा वहाँ पर आपको छोटे छोटे होल्स मिलेंगे। अभी आपको क्या करना है, वहाँ पर कई बार डस्ट आ जाने के कारण भी आपका जो साउंड है यहाँ पर कम हो जाता है। अभी आप उसको अच्छे से क्लीन कर लेना। कोई भी छोटा सा ब्रश लेंगे तो वहाँ पर आप क्लीन कर पाओगे ब्रश से, तो आप उसे ब्रश से क्लीन कर लेना। ये आपका पहला पॉइंट होगा जो कि आपको अपने फ़ोन में करना है। अभी आप दूसरा पॉइंट क्या कर सकते हो, यहाँ पर दूसरा पॉइंट में आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। देन यहाँ पर थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, यहाँ पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन में ये जो 4 ऑप्शन मिलते हैं, यहाँ पर मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म्स, इस तरह से सभी यहाँ पर आपका जो फुल है या फिर कम है। तो अगर यहाँ पर कम है तो आप उसे बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि कई बार यहाँ पर कम होता है, उसके कारण भी हमारे फ़ोन में साउंड बहुत ज़्यादा कम आते हैं। तो ये आपको यहाँ से कर लेना है, जो कि आपको सेटिंग्स में मिल जाएगा ऑप्शन। अभी आपको थर्ड स्टेप करना है, जिसके लिए आपको फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। देन यहाँ पर नीचे जाएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग, यहाँ पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर नीचे जाएंगे तो एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा बैकअप एंड रीसेट, यहाँ पर आप क्लिक करना। देन यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना। अगर कैसे इस तरह से ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप क्या करना, सर्च बार में जाना, यहाँ पर सेटिंग के सर्च बार में, और यहाँ पर सर्च बार में जाकर आप सर्च कर लेना रीसेट। जैसे आप यहाँ पर रीसेट सर्च करेंगे आपके सामने रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद वापस से आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपको यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन पर क्लिक करना है, इस वाले ऑप्शन पर। देन यहाँ पर आपको क्या बोलते हैं, आपका जो स्क्रीन लॉक है वो यहाँ पर इंटर कर देना। देन यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन पर वापस से क्लिक कर देना। इतना कर देना है आपके फ़ोन में। देन आपके फ़ोन में जो भी सेटिंग्स गड़बड़ होने के कारण साउंड कम आ रहा होगा वो यहाँ पर फिक्स हो जाएगा और आपके फ़ोन में साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। अभी कैसे इतना करने से अगर प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रही तो आप एक बार अपने फ़ोन को रिबूट कर लेना, स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना। इतना करने से आपके फ़ोन से ये प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएंगे। अगर आपका प्रॉब्लम फिक्स हुआ, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए मिलेंगे एक नए वीडियो में।